बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान भर के मौसम के हवाले से एक मरतबा फिर बड़ी और अहम अपडेट के साथ हाजिर हूँ। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को कंप्लीट देखें। आज 4 अगस्त को किन इलाकों में बारिश, गरज चमक के तेज़ हवाओं और मूसलाधार बारिश के इम्कान है। किन इलाकों में मौसम खुश्क और गर्म रहेगा। कहाँ नदी नालों में तगियानी या शहरी इलाकों पानी जमा होने के खतरे पैदा हो सकते हैं। तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। खास बात यह है कि मानसून की सरगर्मियाँ बालाई और शिमाली इलाकों में बरकरार रहने के इम्कान है, जबकि बाज़ मकामात पर बारिश अचानक चंद शिद्दत अख्तियार कर सकती है। अपने इलाके का मौसम जानने के लिए कमेंट में अपने शहर का और ज़िले का नाम ज़रूर लिखें। आज 4 अगस्त जुम्मे को मौसम के हवाले से नज़र डालें तो आज मुल्क के बालाई और शिमाली हिस्सों में बादल बनने और गरज चमक के साथ बारिश के इम्कान मौजूद हैं। खसूसन खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब के बालाई और वस्ती इलाकों, इस्लामाबाद, रावलपिंडी, कश्मीर और शिमाली पहाड़ी इलाकों में कहीं कहीं हल्की, कहीं दरमियानी और कहीं तेज़ बारिश हो सकती है। चंद मकामात पर बारिश मुख्तसर वक्त में ज़्यादा शिद्दत अख्तियार कर सकती है। पहाड़ी इलाकों में तेज़ बारिश की सूरत में मकामी नदी नालों में पानी और बहाव में अचानक बढ़ सकता है। सबसे पहले बात करते हैं सुबह पंजाब के हवाले से। तो पंजाब में आज मौसम कई इलाकों में जुज़वी तौर पर मुकम्मल तौर पर अबरार रहने के साथ बारिश के सिलसिले जारी रह सकते हैं। शिमाली पंजाब में इस्लामाबाद, रावलपिंडी, मरी, गिरियात, अटक, चकवाल, झेलम, गुजरात, मंडी बहाउद्दीन, गुजरांवाला, हाफिजाबाद, वजीराबाद, सियालकोट, नारवल और दीगर इलाकों में गरज चमक के साथ बारिश के इम्कान मौजूद। मरी और गिरियात समेत पहाड़ी इलाकों में बारिश के दौरान सड़कों पर फिसलने और बज़ मकामात पर लैंडस्लाइडिंग के खतरे भी मौजूद रह सकते हैं। वस्ती पंजाब में लाहौर, शेखापुर, नाना साहब, कसूरा, फैसलाबाद, चौंट, जोबा, जंग, टोबा टेक सिंह, सरगोदा, खुशाब, साहिवाल, ओकाड़ा, पाकपतन, गुजरांवाला, सियालकोट में कहीं कहीं हल्की दरमियानी जबकि बाज़ मकामात पर हल्की फुल्की बारिश के इम्कान मौजूद हैं। जनूबी पंजाब में मुल्तान, खानेवाल, वाहड़ी, लोधरा, बावलपुर, बावलनगर, रहीम यार खान, मुजफ्फरगढ़, बखर, देरा गाजी खान, राजनपुर और दीगर इलाकों में बारिश के इम्कान शिमाली और वस्ती पंजाब के निस्बतन मौजूद रह सकते हैं। ताकि मकामी तौर पर गरज चमक के बादल बनने की सूरत में कहीं कहीं बारिश हो सकती है। सुबह खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से बात करें तो खैबर पख्तूनख्वा में आज भी बारिश के अहम इलाके शामिल रहे। पिशावर, नौशहरा, चारसद, मर्दान, सवाबी, हरीपुर, एबटाबाद, मनसरा, बुकटारम, बोनी, शिंगला, सवात, मालाखंड, देरे, चित्राल, कोहिस्तान, बाजोड़, मेंदी, खैबर, करम और कज़ाई, कोहात, हंगू, करक, बनोलकी, मरवत, बाटेक सिंह और बलूचिस्तान में कहीं कहीं हल्की दरमियानी जबकि बाज़ मकामात पर तेज़ बारिश और गरज चमक के इम्कान हैं। पहाड़ी इलाकों में शदीद बारिश की सूरत में मकामी नदी नालों में अचानक पानी बढ़ने, फ्लैश फ्लडिंग और लैंडस्लाइडिंग के खतरे रह सकते हैं। खास तौर पर पहाड़ी नदी नालों के करीब रहने वाले अफराद मौसम में अचानक तब्दीली की संजीदगी से आज़ाद रह सकते हैं। आज़ाद कश्मीर के हवाले से बात करें तो आज़ाद कश्मीर में भी आज मौसम गर्म और मरतूब रहा। मुजफ्फराबाद, नीलम वैली, हटियाला बाग, रावलकोट, पंज, हवेली, सिंधु नदी, कोटली, मीरपुर में और पर में वक्फे से बारिश और गरज चमक के इम्कान मौजूद हैं। गिलगित बल्तिस्तान में भी बाज़ मकामात पर बादल बनने और बारिश के इम्कान मौजूद। बलूचिस्तान के बेशतर इलाकों में आज मौसम गर्म और मरतूब रहने के इम्कान है। ताहम शिमाल मशरक़ी बलूचिस्तान के बाज़ इलाकों में मकामी गरज चमक के बादल की सूरत में बारिश हो सकती है। ज़ोब, शिरानी, मूसा खेल, लौरा, इबार खान, किला सैफुल्ला, हरनाई, सिब्बी, कोलो और दीगर इलाकों में कहीं कहीं बारिश के इम्कान मौजूद रह सकते हैं। जबकि कोयटा, नौशेरा, चागी, कोहरान, पंजकोट, तरबत, ग्वादर और दीगर जनूबी मगरबी इलाकों में बारिश के इम्कान निस्बतन कम रह सकते हैं। सुबह सिंध के बेशतर इलाकों में आज मौसम गर्म और मरतूब रहने के इम्कान हैं। कराची, हैदराबाद, मीरपुर खास, उमरकोट, सांगड़, नवाबशाह, दादू, लालकाना, सखर, खैरपुर, घोटकी, जकमाबाद, कशमोर, ठट्ठा, बदीन, सिजावल, थरपारगढ़, नौशेरा, फेरोज में कई इलाकों में जुज़वी तौर पर अबरार मौसम रह सकता है। सिंध के शिमाली और सरहदी इलाकों में अगर गरज चमक के बादल मजबूत हुए तो मकामी बारिश हो सकती है। तब हर इलाके में बारिश होना ज़रूरी नहीं। साल इलाकों में मरतूब हवाएं के बस मौसम निस्बतन अबरार रह सकता है। नाजरीन, मानसून के दौरान सबसे अहम बात एहतियात करने के हवाले से बात करें जहाँ मुख्तलिफ वक्त में बहुत ज़्यादा बारिश हो सकती है। नदी नालों में पानी अचानक बढ़ सकता है। पहाड़ी इलाकों में फ्लैश फ्लडिंग के खतरे पैदा हो सकते हैं। नसीबी इलाकों में पानी जमा हो सकता है। बड़े शहरों में अर्बन फ्लडिंग के मसले पैदा हो सकते हैं। पहाड़ी इलाकों में लैंडस्लाइडिंग हो सकती है। इसलिए बारिश के दौरान नदी नालों और बरसाती नली और पानी से तेज़ बहाव वाले मकामात से दूर रहें। अगर आपके इलाके में आज गरज चमक के साथ शदीद बारिश हो रही है तो गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज करें। तो आंधी या बिजली का
چمکنے کے دوران کھلے مقامات، درختوں اور غیر محفوظ بجلی کے کھمبوں اور دیواروں اور پہاڑی علاقوں میں سفر کرنے والے افراد مقامی انتظامیہ اور سرکاری سیلابی الرٹ میں جاری رہے۔ اگلے 24 گھنٹوں کے حوالے سے بات کریں تو ناظرین، آج 4 اگست 2026 موسم کا خلاصہ یہی تھا۔ خیبر پختونخوا اور پنجاب، اسلام آباد، کشمیر، گلگت بلتستان، شمال مشرقی بلوچستان، سندھ، زیادہ تر علاقوں میں موسم ابر آلود اور بعض مقامات پر بادل محدود بارش کے امکانات ہیں۔ یاد رکھیں، مانسون میں بارش انتہائی مقامی نوعیت کی ہو سکتی ہے۔ ایک ہی شہر کے ایک ہی علاقے میں موسلادھار بارش، جبکہ دوسرے علاقے میں صرف بادل ہی ہلکی بارش ہو سکتی ہے۔ اگر آپ اپنے علاقے کا موسم جاننا چاہتے ہیں تو شہر کا نام کمنٹ کریں، اور اس کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت۔ ملتے ہیں نئی اپڈیٹ کے ساتھ۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک، شیئر، کمنٹ اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔